अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुश्ताक ऑटो सर्विस। दोस्तों, होंडा CG125 में अक्सर जो है इंजन में शोर आता रहता है और अक्सर जो है बाइक वो धुआं मार जाती है। तो उसकी क्या क्या वजूहात होती हैं ये इस वीडियो में हम जानेंगे। हमारे पास यहाँ पे CG125 है। एक इस 125 में जो है शोर भी बहुत ज़्यादा है, इंजन के अंदर से आवाज़ें बहुत ज़्यादा आ रही हैं, खड़खड़ की, टिक टिक की, कड़कड़ की। तो आवाज़ें भी हम चेक कर लेते हैं किस वजह से आती हैं और ये धुआं किस वजह से मार रहा है ये भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आ जाएं हमारे पास, ज़रा करीब ला के दिखाएँ कि इंजन में जो आवाज़ पैदा करती है सबसे बड़ी बीमारी 125 में ये केम स्प्रॉकेट की होती है। केम स्प्रॉकेट जो है ये इसके अंदर प्ले हो जाए, ये देखें यहाँ पे पिन भी लगी हुई है, इसमें स्प्रिंग भी अंदर लगा हुआ है। यहाँ पे स्प्रिंग भी लगा हुआ है, मैग्नेट प्लेट ने ये दबाई हुई है ये पिन, और ये पिन ओवर साइज़ की लगी हुई है। मज़ेदारी की बात मैं आपको बता दूं, ओवर साइज़ की पिन लगने के बावजूद भी हमारी ये जो केम स्प्रॉकेट है इसके अंदर प्ले है। ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे, ये देखें काफ़ी ज़्यादा इसमें प्ले है और पिन में भी जो है हरकत हो रही है, हल्की फुल्की पिन के अंदर भी जो है वो हरकत हो रही है। और फिर इसमें आगे पीछे वाली भी ये मतलब इसकी जो आपस के पिच है दोनों गरारियों की, उसमें भी प्ले है। अगर हम इसको पकड़ के देखें, ये देखें, आपको नज़र आ रहा है, ये देखें, अगर आपको नज़र आ रहा है, मैंने मैग्नेट को, क्रैंक को पकड़ा हुआ है और ये गरारी हमने इसको आगे पीछे हिला रहे हैं। तो गौर से देखें, इसमें प्ले है। तो इस प्ले की वजह से दोस्तों आवाज़ पैदा होती है। जब ये केम गरारी की साइड प्ले हो जाए इसमें और आगे पीछे की प्ले हो जाए तो उसकी वजह से इसमें आवाज़ पैदा हो जाती है। ये खड़खड़ की इंजन की साउंड जो है 125 की ख़राब हो जाती है। दूसरी वजह दोस्तों ये होती है कि हमारे कनेक्टिंग राड की प्ले जो है ऊपर नीचे की ज़्यादा हो जाए। ऊपर नीचे की जब ज़्यादा प्ले हो जाएगी तो ये ज़ाहिर है कनेक्टिंग राड ख़राब हो जाएगा, तो उसकी वजह से आवाज़ आएगी। तो दूसरी वजह दोस्तों इसमें ये होती है कि हमारी क्रैंक जो है, ये इसका जो बैलेंसर यहाँ पर नीचे लगा होता है, ये मैं आपको नीचे से दिखा दूँ तो यहाँ पर नीचे लगा होता है इसमें बैलेंसर, इसमें यहाँ पे नीचे लगा होता है ये। तो इसमें अगर इसकी फ़िटिंग सही नहीं है या इसकी पिन कट चुकी है तो हमारी बाइक की क्रैंक के अंदर जो है अंदर बाहर की प्ले आ जाएगी इस तरह। तो प्ले आने की वजह से जो है हमारी 125 का जो इंजन है वो शोर करना शुरू कर देगा। इसके साथ दोस्तों यहाँ पे हमारे सिलेंडर के अंदर जो लगने वाले फॉलोवर हैं, ये फॉलोवर शोर करते हैं कि इनमें जो है साइड प्ले आ जाती है इस तरह से। ये देखें, ये साइड प्ले आ जाती है इनमें। साइड प्ले आने की वजह ये होती है कि यहाँ पे एक तड़ वाली वाशर होती है, वो वाशर या तो रखी नहीं है या वो टूट गई है या वो प्रेस हो गई है, उसकी वजह से आती है। अब हमने सिलेंडर खोला हुआ है, सिलेंडर खोलने के बावजूद इसमें मतलब ये हो सकता है पिन बाहर आ गई हो, तो इसको हमने इस तरीके से चेक कर लेना है जब हमने बाइक फ़िट करनी है। ये दोनों डावलें इसकी लाजमी लगी होनी चाहिए। ये दोनों डावलें लगा के हमने हेड को इसके ऊपर इस तरीके से लगाना है, इस तरीके से ऊपर लगा के हेड को अच्छी तरह बिठा के, और इसका 12 नंबर का बोल्ट जो यहाँ पे साइड पे लगा होता है ये हमने इसमें लगा देना है। तो ये लगाने के बाद दोस्तों हम थोड़ा सा इसको टाइट करेंगे और टाइट करने के बाद फिर हम इसमें देखेंगे अगर फिर भी इसमें प्ले आ रही है बोल्ट लगाने के बाद भी, तो इसका मतलब ये है कि हमारी या तो तड़ वाली वाशर उसमें लगी नहीं है या टूट गई है या प्रेस हो चुकी है। तो देखिए ये अपनी जगह पे पिन आ चुकी है, इसमें अब कोई प्ले नहीं होनी चाहिए। इस तरह लगा के हमने चेक करना है। तो लेकिन अभी भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्ले है। तो दोस्तों इसकी वजह ये होती है कि वाशर हमने चेक कर लेनी है, पिन बाज़ औक़ात ये कट जाती है या ये फॉलोवर जो है अंदर से कट जाते हैं। ये देखें, तो इसके अंदर जो वाशर है वो वाशर है नहीं है या टूट गई है, और ये चेक करना है। उसके बाद ये देखें फॉलोवर यहाँ से कट चुके हैं हमारे, ये अगर आपको सही से नज़र आ जाएं, ये फॉलोवर जो है यहाँ से कट चुके हैं, इनमें खड्डे पड़ चुके हैं। इनकी वजह से हमारी बाइक जो है वो आवाज़ पैदा करेगी। और इसके अलावा ये भी देख लें यहाँ पे कि ये फॉलोवर जो है इस साइड पे रगड़ का निशान आया हुआ है यहाँ पे। तो ये रगड़ कहाँ पे खाते हैं ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हम दूसरी साइड चलते हैं, केम की दूसरी साइड में ये आवाज़ करते हैं, टच होने की वजह से आवाज़ करते हैं। तो वो मैं आपको दूसरी साइड में चल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों हमारे जो फॉलोवर हैं वो यहाँ पे इस जगह पे केम में इस जगह पे रगड़ खाते हैं।
ये मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो जो केम का ऊपरी हिस्सा है वहाँ पे वो रगड़ खा रहे हैं। ये देखें, यहाँ पे इस हिस्से में रगड़ खाते हैं जो केम वाला हिस्सा है। तो केम वाले हिस्से पे यहाँ पे इस साइड में वो रगड़ खाते हैं। और दूसरी तीसरी वजह इसके साथ ये भी होती है कि ये केम इसकी कट चुकी है। देखें यहाँ पे जिस तरह हमारे रॉकर कटे हैं फालवर, इस तरह से ये केम भी यहाँ से कट चुकी है। ये केम आप अगर देखें, थोड़ा नज़दीक करके दिखाएं ज़रा आगे कर। ये रॉकर जहाँ से कटे हैं वहीं से ये केम हमारी कट चुकी है। ये देखें, तो ये केम कट जाने की वजह से हमारी बाइक का इंजन जो है वो शोर करेगा। तो दोस्तों शोर का जो है एक वजह ये भी हो जाती है कि हमारी बाइक का पिस्टन जो है वो सीज़ हो गया है। जो पिस्टन का ये वाला हिस्सा है, गर्म होने की वजह से, ऑयल ना मिलने की वजह से सीज़ हो गया है। तो उसकी वजह से भी हमारी बाइक का इंजन जो है वो बहुत ज़्यादा शोर करना शुरू कर देता है। तो दोस्तों ये तो होगी आवाज़ की चीज़ें। इनमें ये पुश रॉड और हमारी रॉकर पट्टी भी शामिल होती है कि हमारी रॉकर पट्टी जो है ये इसमें ज़्यादा प्ले आ जाए, या इसके ये स्पार्ट जो हैं ओल्ड मॉडल में उखड़ जाएं, या न्यू मॉडल की ये पिन्ने जो हैं अंदर से कट जाएं। तो उनकी वजह से हमारी बाइक की जो है आवाज़ पैदा होती है इस तरीके से। अगर आपको थोड़ी बहुत महसूस हो रही हो, अभी मैं हाथ से हिला रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा प्ले हो जाती है। पुश रॉड जो हैं यहाँ से कट जाएँ तो उसकी वजह से भी आवाज़ आ जाती है। तो देखिए दोस्तों, अब ये अगर इसके अंदर हेड के अंदर अगर वाल हमारे लूज़ हो जाएंगे, हेड की गाइडों के अंदर हमारे वाल अगर लूज़ हो जाएं, तो वाल लूजिंग की वजह से हमारी बाइक जो है वो धुआं मारेगी और उसकी वजह से हमारी सीलें नहीं रुकेंगी और इंजन का शोर जो है वो बढ़ जाएगा। तो ये चीज़ हमने चेक करनी है। इसके अलावा वाल जो हैं हमारे यहाँ पे, इनके फेस जो हैं ये कट जाते हैं, ये वाले। तो इनके फेस कट जाने की वजह से हमारी बाइक जो है वो शोर करेगी, टैपर जो है वो बार बार ढीले होंगे। और इसके अलावा ये गाइड जो है हमारे कोई लूज़ हो जाए, गाइड अंदर से कोई गाइड लूज़ हो गया है, या ये रॉकर पट्टी का यहाँ पे ये बोल्ट जो है, ये इसके बोल्ट चूड़ियाँ स्लिप हो गई हैं, तो उसकी वजह से भी हमारी बाइक की ये रॉकर असेंबली हिलती रहेगी और ये हमारी बाइक की जो है शोर जो है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा। और धुएं में दोस्तों ये रिंग पिस्टन जब हमारा सीज़ हो जाएगा तो रिंग हीट अप हो जाएंगे और हीट अप होने की वजह से इनकी तड़ जो है वो ख़त्म हो जाती है। इस तरह की वो तड़ ख़त्म हो जाती है, ये वाली ये तड़ ख़त्म हो जाए, या इसके घिसने की वजह से ये बिल्कुल बारीक हो जाए रिंग, तो उसकी वजह से भी हमारी बाइक जो है वो शोर पैदा करती है, धुआं मारती है। सीलें ख़राब हो जाती हैं तो फिर भी हमारी बाइक जो है वो धुआं मारती है और बार बार इंजन ऑयल कम करती रहती है। प्लग जो है हमारी बाइक का वो काला होना शुरू हो जाता है। ये देखें, यहाँ पे प्लग में काफ़ी ज़्यादा ऑयल आ रहा है। तो जब हमारे इंजन का ऑयल जो है वो पिस्टन से क्रॉस होके यहाँ के ऊपर आता रहेगा तो उसकी वजह से हमारी बाइक का प्लग बार बार शॉर्ट हो जाएगा, काला हो जाएगा और इंजन का शोर जो है वो बढ़ता जाएगा। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी वजूहात जिनकी वजह से हमारी CG125 का इंजन जो है वो शोर करता है, धुआं मारता है, परेशानियाँ बढ़ाता रहता है। तो दोस्तों ये सारी की सारी वजूहात हैं, इनको आपने मोटरसाइकिल खोलते हुए और फिट करते हुए सारी चीज़ों का ध्यान रखना है, ताकि आपको फिटिंग के बाद कोई मोटरसाइकिल में शोर शराबे का या धुएं का कोई परेशानी ना आए। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको इससे कुछ सीखने का मौका मिला है, आपको कुछ समझ में आया है, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।